हेलो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं हाथी माता और यहाँ पे सब बुक्कर लोग जमा हो चुके हैं। ये देखो हमारे किशन भाई की बर्थडे आज, वो पार्टी दे रही है और खिचू खा रही है। ये हमारे कालू भाई क्या कर रहे हैं, पापड़ी का लोट। किशन दे रही है, गोड़ा वाला है। किशन